नमस्कार, मैं जहांगीर आलम। आप देख रहे हैं कोल फिल्म मिरर, हर पल आपके साथ। জাপানের ক্ষেত্রে কি করে নিরাপত্তাকে আরো বেশি জোরদার করে তোলা যায় এবং সেক্ষেত্রে আধুনিক প্রযুক্তিকে কি করে আরো বেশি ব্যবহার করা যায় সেই বিষয়ে সচেতনতা বাড়িয়ে তোলা। নির্দেশে আজকের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত সকল বিশিষ্ট ব্যক্তিবর্গকে কুলটি থানা তথা আসানসোল দুর্গাপুর পুলিশের তরফ থেকে স্বাগত জানাই। আজকের এই অনুষ্ঠানে আমাদের কাছে আমরা পেয়েছি আমাদের প্রিয় সিপি স্যার মাননীয় শ্রী দেবেন্দ্র প্রকাশ সিং আইপিএস মহাশয়কে, এছাড়াও উপস্থিত আছেন মাননীয় শ্রী কুমার গৌতম আইপিএস, ডেপুটি কমিশনার স্পেশাল ব্রাঞ্চ ম্যাডাম পুষ্পা আইপিএস, ডিসি ট্রাফিক ম্যাডাম মাননীয় শ্রী অনুমিত্র দাস আইপিএস, অ্যাডিশনাল ডিসি ওয়েস্ট ডিভিশন এবং মাননীয় শ্রী শান্তব্রত চন্দ্র এসিপি ওয়েস্ট সার্কেল। এছাড়াও আছেন আমাদের সাথে শ্রী সচিব বালোদিয়া, সেক্রেটারি নিয়ামতপুর মার্চেন্ট চেম্বার অফ কমার্স শ্রী গোবিন্দা সিং, সেক্রেটারি নিয়ামতপুর চেম্বার অফ কমার্স শ্রী শিবু আগরওয়াল, সেক্রেটারি বরাকর চেম্বার অফ কমার্স, এবং আপনারা সকলে প্রেস মিডিয়া। আজকের এই অনুষ্ঠানের মূল উদ্দেশ্য কিভাবে আমরা আমাদের পুলটিকে সেফ অ্যান্ড সিকিউর রাখতে পারি এই বিষয়ে আলোচনা করা হবে, এবং আমাদের ডিসি ম্যাডাম পাওয়ার পয়েন্ট প্রেজেন্টেশনের মাধ্যমে এই ব্যাপারে আলোকপাত করবেন। এছাড়াও সিটি স্যার তার মূল্যবান বক্তব্য রাখবেন এবং আমাদের নির্দেশ দেবেন, আমরা তার মূল্যবান বক্তব্য শুনব। আপনাদের অমূল্য সময় ব্যয় করে আজকের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য আপনাদের আমরা স্বাগত জানাই। আপনাদের উপস্থিতি আমাদের এই অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করবে। নমস্কার। ডিসি সাহেব, ডিসি ট্রাফিক ম্যাডাম, এডিসি সাহেব এবং আমাদের কুলটির চেম্বার অফ কমার্সের প্রতিনিধিবৃন্দ, আমাদের সামনে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের কুলটির সমস্ত বিজনেস কমিউনিটি, এদের মানুষজন, আমাদের যে আজকের যে অনুষ্ঠান ছিল সেই অনুষ্ঠান, আপনাদের যে ইন্টারাকশন প্রোগ্রাম ছিল সেই অনুষ্ঠানে আসার জন্য প্রথমেই আপনাদের সকলকে আমরা আসানসোল দুর্গাপুর পুলিশ কমিশনারের তরফ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। আমাদের মধ্যে যে ইন্টারাকশনটা হলো, সিপি সাহেব নিজে এসেছেন আপনাদের সঙ্গে ইন্টারাকশন করার জন্য, এবং আমাদের সঙ্গে আপনাদের যে ইন্টারাকশনটা হলো, আশা করি আগামী দিনে আবার এরকম প্রোগ্রাম আমরা অনুষ্ঠিত করব, এবং এইটা যে শুরু হলো এই শুরুটা আমরা আস্তে আস্তে করে সিসিটিভি এবং সিকিউরিটি বিষয়ে এই এইভাবে যে আমাদের যে সিকিউরিটি যে সিস্টেম সেই সিস্টেমটাকে আমরা আরো উন্নত করব এবং আপনাদের সহযোগিতা আমরা ভবিষ্যতে পাবো। তো আমি প্রথমে মঞ্চে যারা রয়েছেন তাদের সকলকে অনুষ্ঠানে আসার জন্য ধন্যবাদ জানাই। আমি আবার ধন্যবাদ জানাই যে আপনাদের মূল্যবান সময় আপনারা এসেছেন এবং আমাদের সঙ্গে সহযোগিতা করেছেন, এবং এতক্ষণ ধরে আপনারা আমাদের সঙ্গে ইন্টারাকশন প্রোগ্রামের মাধ্যমে এই অনুষ্ঠানটাকে সাফল্যমণ্ডিত করে তুলেছেন, এবং ভবিষ্যতে আপনাদের এই কোঅপারেশন আশা করে এই অনুষ্ঠান আমি সিপি সাহেবের অনুমতি নিয়ে শেষ করেছি। চুরির কেস আছে, নেক্সট। এখানে সিসিটিভি থেকে আইডেন্টিফাই করার পরে একটা আমরা ভালো গ্যাং ধরতে পেরেছিলাম, 26 নাম্বার অফ বাইক সেখান থেকে রিকভার হয়েছিল। এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন বাইকের কাছে লোকটা দাঁড়িয়ে আছে, কিছুক্ষণ দাঁড়া করে বাইকটাকে নিয়ে চলে যাচ্ছে। তো এই কিছু কেস আছে যে আমাদের কালেক্ট করা হলো এটিএম এর বাইরে থেকে। তো জানা গেল ট্রাক নিয়ে ওর লোকটা ঢুকেছে, যে অ্যাটেম্পট নিয়েছে চুরি করার। ওর ট্রাকের নাম্বার আইডেন্টিফাই করা হলো, ট্রাককে ধরা হলো, আর ট্রাকের যে থেকে নেবে যে চুরি করার চেষ্টা করেছিল লোকটাকে ধরা হলো। নেক্সট লাইন, এই লোকটার আমরা সিসিটিভিতে পরিষ্কার ছবিও দেখতে পাচ্ছি। নেক্সট নেক্সট লাইন, এরকমই একটা দুর্গাপুরের আর ঘটনা আছে যেখানে বাইক থেফট করার সময় আমরা একটা ক্লু পেলাম। ক্লু পাওয়ার পরে ওকে যে গোটা গ্যাংই ধরতে পেরেছি। নেক্সট লাইন, আপনি দেখতে পাচ্ছেন বাইকের সবাই নাম্বার দেওয়া আছে, চারখানা বাইকের ওর কাছ থেকে আগেও চুরি করেছে, ও চারখানা বাইক আমরা রিকভার করতে পেরেছি। ওর ফার্দার এনকোয়ারি করা হলো, একটা অন্য জায়গা থেকে রিসিভার ছিল শ্রমিক নগর ক্যানাল পাড়া, ওখানে একটা অ্যাবান্ডেন্ট হাউস থেকে পাঁচ অন্য কমিশনারেট কে যে আধিকারিক হ্যাঁ
डिफरेंट जो बिजनेस चैम्बर कॉमर्स के जो प्रतिनिधि हैं सामने हमारे बैठे हुए, यहाँ के जो बिजनेस के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हमारे इंडिया के कुछ बंधु, सभी को मेरा नमस्कार। आज का जो मुख्य उद्देश्य था आज की इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करने का, आपके साथ एक हमारा इंटरफेस भी हो और आपको हम ये अवेयर करा सकें कि सिक्योरिटी जो है वो सिर्फ, अगर आप सिर्फ सब कुछ पुलिस के ऊपर छोड़ देंगे तो शायद हम उतना अच्छा सिक्योरिटी इन्वायरमेंट आपको नहीं दे पाएंगे। जब हम लोग पुलिस की नौकरी में आए थे उस समय जो हालात थे और आज के हालात बहुत हद तक बदल गए हैं। ये चार एग्जांपल्स के अलावा मैं कुछ इंस्टेंस जो हमारे नौकरी के साथ जो जुड़े हुए हैं उससे आप लोगों से रूबरू करना चाहूँगा। सर्वप्रथम जब मैं एक घटना मुझे याद आती है दार्जिलिंग टाउन की। दार्जिलिंग टाउन में आप लोगों को याद होगा मदन तमंग का एक बहुत ही फेमस मर्डर केस था। उस केस में हम लोगों को एकमात्र वहाँ पर जो मॉल है उस मॉल का एक फुटेज जिसके द्वारा हम लोगों को उनके GLP के तीन लोगों की पिक्चर्स मिली थी। और जब उन तीन लोगों को जब हम लोगों ने अरेस्ट किया था उसके बाद के जितने लोगों को अरेस्ट किया था उसमें शायद हमको एक आधार मिला था, नहीं तो हर मामले में क्या हो जाता है ये तो एक पॉलिटिकली हमको फंसाया जा रहा है, पॉलिटिकली फंसाया जा रहा है। लेकिन कुछ ऐसे मूलभूत जो प्रमाण मिलते हैं उसको कोई जो है डिनाई नहीं कर सकता। उसके अलावा जब मैं वहाँ से जब DC साउथ के रूप में जब आया तो साउथ का जो सबसे पॉश एरिया है जहाँ पे हमारे बिजनेस कम्युनिटी के बहुत ही जिसको कह सकते हैं काफ़ी धनाढ्य लोग वहाँ पर रहते हैं, अलीपुर का एरिया, वहाँ पर एक बहुत ही फेमस फैमिली इंडस्ट्रीज फैमिली उनकी वाइफ का स्नैचिंग हुआ। जब वो हमारे यहाँ आए तो हमने उनसे सिर्फ एक दरख्वास्त की कि आप इतने बड़े इंडस्ट्रीज हैं और आपको कुछ सिक्योर नहीं है यहाँ पर। सबसे मैंने गुजारिश की, उन्होंने बोला कि देखिए साहब हमारी बिजनेस कम्युनिटी ऐसी है ना, हर आदमी एक दूसरे का काम खिंचाई करता है, सब आके बैठेंगे कोई कुछ नहीं करता है, सब बोलेगा कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे लेकिन कोई करेगा नहीं। तब हमने उनसे एक गुजारिश की थी कि कोई नहीं करेगा, आप सिर्फ 10 लोग सामने आइए, आप 10 लोग एक मुहिम चलाइए, बाकी जो नहीं आएंगे वो नहीं आएंगे। हमें भी कम से कम हम ये तो जान सकें कि सोसाइटी में ऐसे कौन लोग हैं जो सिर्फ भाषणबाजी करते हैं और सही मायने में पुलिस प्रशासन के साथ सहयोग नहीं करते हैं। कम से कम हम अपने इस कार्यकाल के दौरान हम इन चीज़ों से अलग तो कर सकें। और उन 10 लोगों ने जो एक बार एक हाउसिंग में एक मीटिंग बुलाई, उस मीटिंग में मैं कन्विंस कर पाया अलीपुर की जितनी भी हाउसिंग सोसाइटीज थी उन लोगों ने उस समय जो है 5 करोड़ रुपए खर्चा कर एक मॉडल पुलिस स्टेशन बनाने का प्रयास किया। और आज तक मैं ये कह सकता हूँ कि पूरे कलकत्ता पुलिस में अलीपुर थाना एक ऐसा थाना है जहाँ के हर पॉइंट का सबसे लेटेस्ट कैमराज के द्वारा वहाँ पर कवर है। और वहाँ पे उसके बाद 2-3 घटनाएं घटी हैं, लेकिन जब जिस तरीके का सिक्योरिटी नेटवर्क होता है, हम लोग तो चूंकि सिर्फ आपसे नहीं बातें करते हैं, हम तो जेल खाने में भी जाते हैं उनसे भी इंटरेक्ट करते हैं, हम लोग का इंटरेक्शन क्रिमिनल से भी होता है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि जिस दिन अलीपुर थाने का CCTV कैमरे का जिस दिन इनॉग्रेशन हुआ, सबसे पहले ये खबर अलग अलग जेल खानों में गई कि भाई अब इस इलाके में नहीं घुसना है, क्योंकि अगर इस इलाके में हम घुसे तो हमारा फुटेज जो है वो CCTV में आएगा और हमारे वकील साहब जिस प्ली से हमेशा हमको छुड़ा लेते हैं वो शायद छुड़ा नहीं पाएंगे। तो वहाँ पर क्रिमिनल्स की जो एंट्री थी वो काफ़ी हद तक कम हो गई। उसके अलावा एक और उदाहरण मैं आपको दूंगा, DC साउथ के बाद मेरी पोस्टिंग हुई DC सेंट्रल के रूप में, और मैं जब ज्वाइन किया बड़ा बाजार में, ज्वाइन करने के 1 महीने के अंदर एक बड़ा बाजार का एक पल के व्यवसायी जो बेगूसराय के रहने वाले थे उनका दिन दहाड़े मर्डर हुआ। और मैं पूरा प्रयास करने के बावजूद भी उस आदमी को बचा नहीं, उन्होंने उन लोगों की अपनी फैमिली की रंजिश थी जिसके कारण वो मर्डर हुआ। उस दिन से लेके और अगले 1 साल तक जो हमने प्रयास किया उसका जो परिणाम हुआ वो ये हुआ कि पूरे बड़ा बाजार पोस्ता और जोरा साहब एरिया में कम से कम 400 कैमरा हमने लगवाया 1 साल के अंदर। पिछली घटना में हम सच पूछे तो हमारी नाकामी थी कि हम किसी को अरेस्ट नहीं कर पाए थे। 1 साल बाद उसी जगह पे, 1 साल पहले जिस बेटे का मर्डर हुआ था, 1 साल बाद वह बाप की जगह पे उसके बेटे का उसी ग्रुप ने मर्डर किया। बस इस बार जो अंदर आया वो ये आया कि उनकी हर घटना कैमरे में रिकॉर्डेड थी,
और जब हम लोग उनको चेज करके बांग्लादेश बिहार और यूपी के अलग अलग जगहों से पूरे गैंग को जब हम अरेस्ट किए तब हमको पता चला कि ये बेगूसराय का जो गैंग था उसने पूरे भारत में 27 मर्डर किए थे अलग अलग शहरों में। और जिस तरीके से जघन्य तरीके से उन लोगों ने अपने काम को अंजाम दिया था आप कांप जाएंगे किस तरीके से। मतलब जहां पे 2000 लोग नमाज पढ़ रहे हैं वहां पे भी उन लोगों ने लोगों को मारा था। इस तरीके का के मतलब ब्रेडेड क्रिमिनल्स वो लोग थे। लेकिन जो सीसीटीवी का जो मैं क्यों कहना चाह रहा हूँ, जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ा कि आज तक वो लोग जो है वो जेल कस्टडी में है और उनको कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि जिस तरीके के हम लोगों को एविडेंस मिले हैं ऑन ग्राउंड में उनको बचाना बहुत मुश्किल है। हावड़ा के सिर्फ दो इंसिडेंट मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। एक इंसिडेंट था जिसमें कि एक हाउसिंग के सामने एक मिली एक हाउस गार्ड का मर्डर होता है और उस मर्डर के बाद सिर्फ वो एक सीसीटीवी फुटेज एक ऐसा साइंटिफिक एड हम लोगों के हाथ में आया था कि उस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर हम लोगों ने जिस तरीके से उस सीन ऑफ क्राइम को बिल्टअप किया उसके जितने भी एक्यूज हैं काफी सारे लोग जो काफी मानिंद हैं हावड़ा के वो आज तक जुडिशियल कस्टडी में हैं और उनको वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जहां भी गए लेकिन वो जो पीस ऑफ एविडेंस है और जिसके आधार पर हम लोगों ने जिस तरीके से रिकॉर्ड बिल्टअप किया था उसके बाद से कोई भी इंसान को बेल नहीं मिला। बाकी हम लोगों ने हावड़ा में ट्रैफिक डेवलपमेंट को लेके हम लोगों ने वहाँ के बिजनेस कम्युनिटी से मुहिम छेड़ी थी और उनका काफी सहयोग हमको मिला। धीरे धीरे बिजनेस कम्युनिटी के सहयोग से हावड़ा जो है हमारे रेलियो में जब सिटी हावड़ा था वहां पर 3000 सीसीटीवी कैमरा हम लोग इंस्टॉल कर पाए थे। न सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी से बट छोटे छोटे लोग जो मोहल्ले में रहते थे हम लोगों ने हर वर्ग के साथ वहां पर जोगाजोग किया, चाहे वो हाउसिंग मॉल के लोग हों या फिर वहां पे बिजनेस कम्युनिटी के लोग हों या फिर वहां पे अलग अलग क्लब हों, पूजा कम्युनिटी से लोग हों, वहां पे हर तरह के बच्चे हम लोगों ने वहां पर जन संयोग किया और सबको कन्विंस किया कि हमारी ड्यूटी नहीं, ये आप और की सेफ्टी और सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ सवाल था। वहां भी कुछ लोगों ने हम लोगों से वो काउंटर करने की कोशिश की कि क्यों नहीं आप जो है सरकार की तरफ से लगवाते हैं। हम लोगों का काम है हर लेवल पे हम लोग पर्सुएशन करते हैं चाहे वो सरकार की डिफरेंट एजेंसीज हो, डिफरेंट पॉलिसीज हो, उसके तहत भी करवाते हैं। लेकिन सही मायने में अगर आप देखें तो आज से 20 साल पहले चाहे पुलटी में बहुत सारी आरजी कमिटीज हुआ करती थी, बहुत सारी जहां पे लोग पुलिस के साथ रात को पहरा दिया करते थे। लेकिन आज अगर आप पूछेंगे तो आपको कहीं भी कोई पहरा देने वाला नहीं है, हर आदमी जो है पुलिस के ऊपर सब कुछ छोड़ के बैठ जाता है कि हाँ पुलिस है। और एक सबसे बड़ी जो गलतफहमी लोगों में है कि पुलिस अगर चाहे तो सब कुछ कर सकती है। सही मायने में मैं बोलूँ तो पुलिस कोई भगवान नहीं है, हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम जो चाहेंगे वो कर लेंगे। और जिस इलाके में आप रहते हैं यहाँ से कुछ ही दूरी की दूरी से हमारे एक अलग राज्य का बॉर्डर शुरू हो जाता है, झारखंड बॉर्डर शुरू हो जाता है। तो आप लोगों से मैं तो गुजारिश करूंगा कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा पुलिस के साथ कोऑपरेशन करिए। एक छोटा सा और इंसिडेंट मुझे याद आता है, हावड़ा में जब मैंने ज्वाइन किया था तो वहां पे सीसीटीवी लगभग नेगलिजिबल था, लेकिन जब सीसीटीवी का पूरा नेटवर्क फैलता चला गया एक छोटा मेरे पूरे टेन्योर में मात्र एक घटना कम्युनल घटना घटी थी और उसमें जो सबसे मजेदार पहलू सामने आया कि मैं जिसको भी बुला रहा हूँ साहब आइए जरा आपने लोगों को कंट्रोल करिए, बोल रहे हम नहीं आएंगे, चारों तरफ सीसीटीवी कैमरा है, आप लोग बोलेंगे ये तो आए थे तो उनको फंसा देंगे। तो सीसीटीवी का जो मेजर इम्पैक्ट पड़ा जो मैंने देखा कि जो इलाके में जो दंगा फसाद करने वाले लोग हैं उनके भी मन में कहीं ना कहीं रहता है कि इस इलाके में अगर हम जाएंगे तो हमारे खिलाफ नेचुरली एक पीस ऑफ एविडेंस पुलिस प्रशासन को मिलेगा। इसलिए शायद समाज विरोधी गतिविधियों से लोग बहुत हद तक दूर रहते हैं। तो मैं आप सभी लोगों का कुछ प्रोजेक्ट करिए, मैं चाहता हूं कि जो आपका जहां पे आप रहते हैं और जो आपका बिजनेस प्रमाइस है कम से कम उन जगहों पे और उनके आसपास का जो हमारी पुष्पा मैडम जो डीसी ट्रैफिक मैडम ने बहुत इम्पोर्टेंट बात आपके सामने जो कही कि आपके चाहे वो घर हो या फिर आपका बिजनेस प्लेस वहां की एंट्री एग्जिट और आपका जो एक्सेस कंट्रोल है कम से कम उन जगहों पे आपका सीसीटीवी का पूरा कवरेज होना चाहिए जिससे अगर कोई घटना घटे तो हम उसका न्यूट्रल एनालिसिस करें। बहुत सारे केसेस में हमने देखा है कि एक आदमी हमारे पास आता है बोलता है साहब हमारे फैक्ट्री के सामने 10 लोग आए जिनको पीट पाट के चले गए, पता चलता है कि वो मार भी खाए और पुलिस में जाके उन्होंने पहले कंप्लेन कर दी कि साहब उन्होंने हमको मारा। हमारे पास तो ऐसा कोई एविडेंस है नहीं जिससे कि हम ये न्याय कर सकें। एज ए रिजल्ट क्या होता है
कि कहीं भी जो है चीजों के साथ हम ठीक तरीके से डील नहीं कर पाते हैं। तो हम आप लोगों से यही गुजारिश करेंगे कि सिर्फ जिस तरीके के हालात बदल रहे हैं, देश के हालात बदल रहे हैं और इंटरनेशनल सिनेरियो में भी जिस तरीके से चीजें बदल रही हैं, हम आप सभी लोगों से यही गुजारिश करेंगे कि जिस सरकार की तरफ से जो हम लोग लगाते हैं वो तो लगाते ही हैं, उसके बावजूद आपका जो बिजनेस प्रिमाइस है और जो आपका घर है उसके आसपास आप ज्यादा से ज्यादा सीसीटीवी कैमराज आप लगाइए। हम लोग ऑलरेडी एक प्लान ऑफ एक्शन हम लोगों ने बना रखा है जिसके तहत हम लोग जितने भी इम्पोर्टेंट बिजनेस प्रिमाइसेस हैं या जो बिजनेस सेगमेंट्स हैं वहाँ पे हम लोग जाएंगे और वहाँ का हम लोग सिक्योरिटी ऑडिट करेंगे और हमारे जो डिफरेंट ऑफिसर्स हैं, थाना इंचार्ज हैं, हमारे जो इन्फोर्समेंट ब्रांच के लोग हैं, डिटेक्टिव डिपार्टमेंट के लोग हैं, सभी लोग हमको हम लोग टास्क देंगे जो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में जाएंगे और वहाँ का सिक्योरिटी ऑडिट करेंगे और आप लोगों से एज ए फ्रेंड को आपको सजेस्ट करेंगे कि शायद आप इन चीज़ों को अगर करें तो आपके लिए भी बहुत अच्छा होगा और पुलिस प्रशासन के लिए भी अच्छा होगा। इन्हीं बातों के साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग का सहयोग, पुलटी थाना इलाके और बाकी इलाकों से जो लोग आए हैं उनका हमें सहयोग मिलेगा। अगर आप हमें इम्पावर करेंगे तो मैं आपको आश्वासन दे सकता हूँ कि पुलिस प्रशासन की तरफ से कहीं भी आप कोताही नहीं देखेंगे। हम लोग किसी भी घटना में दिलेरी के साथ काम करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि यहाँ की लॉ एंड ऑर्डर, यहाँ की क्राइम सिचुएशन को हम अच्छा से अच्छा रख सकें। धन्यवाद। लोगों ने सोचा था बनाया गया लेकिन किसी ने इम्प्लीमेंट नहीं किया। आज बड़ा अच्छा लग रहा है सर आप पर्सनली इस काम में इन्वॉल्व हैं, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूं। আমাদের বিশাল যে ফ্যাক্টরি দামি আছে, ধনী আছে, আমাদের রোডে চার পাঁচটা ফ্যাক্টরি আছে, আমরা কাউকে প্রশ্ন মধ্যেই লাগা পড়ি, আমরা একদম লাগা পড়ি দরকার আছে। जो सीसीटीवी की बात है वो एक्चुअली काफ़ी सही है। पिछले साल मेरे घर पे डेली झमेला होता था किसी ना किसी बात से, फिर मैंने अपने घर के अंदर ही 16 सीसीटीवी कैमरे लगाए थे, उसके बाद से एक भी झमेला नहीं। और सामने आपके पुलिस स्टेशन का भी कैमरा है। एक सीपी साहब का इसमें मैं एक चीज बोलूंगा क्योंकि जो गाइडलाइंस है अगर जो लोग कैमरा लगाते हैं उसका रिकॉर्डिंग जो है वो पुलिस गाइडलाइंस के अनुसार किसी भी बिजनेस प्रमिसेस में एक महीना तक का स्टोरेज रहना चाहिए, क्योंकि अभी अभी हमने नया बिजनेस किया बनाया है तो उसमें भी आपका हार्ड डिस्क का जो कैपेसिटी है कैमरा लगा के एक महीने का स्टोरेज होना चाहिए ताकि अगर कोई भी घटना हो उससे एनालिसिस करके जैसे मैडम ने बताया वो देख सके। तो साथ ही साथ कैमरा के साथ हर डिस्क में भी ध्यान देना पड़ेगा हर एक बिजनेस कम्युनिटी को और साथ साथ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन हर दिल्ली में तो ये चेकअप चालू हो चुका है, दिल्ली में वो चेक करते हैं हर एक बिजनेस के साथ कि आपका कैमरा का हार्ड डिस्क कैपेसिटी क्या है। और मैं तहे दिल से फिर से धन्यवाद देता हूँ सीपी साहब को कि ये मुहिम हमारे क्षेत्र में चालू हुआ है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दीपक गुलामी बराकर बोल रहा हूँ, मेरा बराकर में लॉज है, लॉज में मैं सीसीटीवी आप लोग के कहने पे मैं लगाया था। लगाने के बाद जो जो प्रॉब्लम्स वहाँ आई, कोई की कोई चीज चोरी हो गई, कोई का मोबाइल चोरी हो गया, कुछ भी चोरी हो जाता था, सीसीटीवी लगाने से ये है कि हम लोग उसको देख के बोल पाते थे, देखिए आपका आदमी उठाया है। मेरी इससे होटल की गुडविल बहुत बढ़िया होती थी, प्लस अगल बगल के जितने आदमी हैं सीसीटीवी बाहर भी मैं लगा रखा हूँ, इस हर आदमी उस जगह उसकी बदमाशी करने में डरते हैं। सीसीटीवी से मेरे को बहुत फायदा हुआ, ये भी आप लोगों के
एडीसीपी साहब लोग आप लोग क्या पहले बैठे थे, वो बुकलेट की जो मीटिंग वगैरह होती है उसमें आप लोग बोले थे ये मस्त लगाना, मैं लगा के बहुत बहुत आनंद पाया हूँ। नमस्कार बराकर मदरबेरी हाई स्कूल का प्रेसिडेंट हूँ। मैं अपने स्कूल में अभी 24 कैमरा लगाना चाह रहा हूँ, सर मेरी बातचीत चल रही है, किंतु मैं सिटी साहब के द्वारा बोलना चाहूँगा, मैं पूरा संतुष्ट नहीं हूँ सर कि सिक्योरिटी के हिसाब से मेरा कैमरा ऊपर लगेगा या नहीं लगेगा, क्योंकि मेरे को दो तीन जो भी मैं उनको बुलवाया हूँ वो मेरे को बार बार कन्फ्यूज कर रहे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि सर अगर आपके कोई एक्सपर्ट है तो मेरे को अगर दिया जाए तो मैं कैमरा वहाँ पर सकता हूँ, नेक्स्ट मंथ तक मैं सर इंस्टॉल करूँगा। देखिए मैं सीसीटीवी और सिक्योरिटी का मतलब आपकी उतनी ही इंटेलिजेंट है जितना हम इंटेलिजेंट है, जस्ट कॉमन सेंस अप्लाई करिए कि किसी भी जगह पे एक आदमी अगर घुसता है, एक सिंपल कॉन्सेप्ट सिक्योरिटी का क्या है कि किसी भी प्रमाइस में अगर कोई इंसान घुसता है तो कहाँ से घुस सकता है, और घुसने के बाद अगर हमारे उस प्रमाइस में है तो हमारे अगर 10 सीसीटीवी हमने लगाए हैं तो वो 10 हमारे ऐसी पोजीशंस में होना चाहिए कि हम किसी न किसी कैमरे में उस इंसान का को हम कैप्चर करें। और वो बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, अगर आप भी दिमाग लगाएंगे तो आप निश्चित रूप से उस चीज़ को कर पाएंगे, और अगर किसी को दिक्कत होगी तो आप हम लोगों से संपर्क करिएगा, वी विल विजिट, हमारे लोग विजिट करेंगे और आपको गाइड करेंगे, ठीक है। करने का जो मकसद है, एक महीने के अंदर मैं आप लोगों से रूबरू होकर क्यों इंटरेक्ट करना चाहता हूँ, उसके पीछे भी हमारी पुलिस की नौकरी के हमारे कुछ अनुभव हैं जिसके तहत आज आप लोगों के सामने आया है। हावड़ा में जब मैंने ज्वाइन किया मुझको एक दायित्व दिया गया था कि सातरागाछी ब्रिज पे 3-3 घंटे लग जाता है लोगों को, जो रेस्ट ऑफ बंगाल के लोगों को कैलकटा जाने में, और ये चुनौती हम लोग को दी गई थी कि इसको किसी तरीके से अगर इस ट्रैफिक को इजाव किया जाए। हम लोग जब उस पर काम करने लगे तो सही मायने में अगर टेक्नोलॉजी नहीं होती तो हम लोग क्या होता था कि एक क्रॉसिंग पे खड़े होते थे, उस क्रॉसिंग से नेकेड आई से 200 मीटर से तो ज़्यादा हमारा व्यू है नहीं, देख नहीं सकते। तो होता क्या था, ट्रकों की लाइन लगी है चारों तरफ से, लोग गाड़ियाँ ओवरटेक करके आ रहे हैं, गुस्सा भी आता था, कुछ संक्रांत लोग कुछ बिजनेस से लोग भी हम लोग के हाथों से फिट जाते, तो हम लोगों को बुरा लगने लगा क्या क्या हो रहा है, देखो कुछ करने जा रहे हैं और लोगों की जो दुश्मनी होती चली जा रही है। तो हम लोगों ने पहला जो काम किया अपने कुछ खुद के दोस्तों से अनुरोध किया, क्योंकि सरकारी जो प्रक्रिया है पहले आपको कोई डीपीआर करेगा, फिर उसकी किसी गवर्नमेंट एजेंसी से रेटिंग होगी, फिर उसका ई टेंडर होगा, फिर टेंडर प्रोसेस में लोग आएंगे, फिर उसमें कोई ऑब्जेक्शन कर देगा, कोई भी काम करने में 6 महीने के पहले आप उसको करवा नहीं सकते। और हमारा एज ए पुलिस ऑफिसर हम मान के चलते हैं कि मुझे अगर कुछ अच्छा काम करना है तो 6 महीने के अंदर करना है, तो 6 महीने में अगर हम कुछ करें तो ठीक है, नहीं तो फिर उसके बाद मतलब टाइम हम भी इन्वॉल्व हो जाते हैं बाकी चीज़ें भी हो जाती हैं। तो हमने सबसे पहले कुछ अपने प्राइवेट फ्रेंड से रिक्वेस्ट किया कि भाई हमको ज़्यादा नहीं, हमको 20-25 कैमरे लगाने हैं, और जिससे कि हम सातरागाछी का जो ब्रिज है जहाँ से कि एक गाड़ी जाती है एक गाड़ी आती है, हम उससे 1 किलोमीटर की जो ट्रैफिक सिचुएशन है उसको हम एक जगह पर बैठ के स्टडी कर सकें। और आप बिलीव नहीं करेंगे कि सीसीटीवी कैमरा का जैसे लाइव फीड हमने देखा, उस पूरी समस्या का समाधान हमारे दिमाग में आ गया कि इस पूरी प्रॉब्लम को हम कैसे शॉर्ट आउट कर सकते हैं। और उसके बाद निश्चित रूप से गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल, हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर और तमाम लोगों का बहुत सहयोग मिला जब हमको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर पाया कि किस तरीके से हम लोगों को काफ़ी हद तक ईज आउट हुआ है, हमको और सुविधाएं अगर मिले तो हम इस पूरी समस्या को ठीक कर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट का काफ़ी हम लोगों को सपोर्ट मिला और अगले 3 महीने में हम लोग हावड़ा
का जो एंट्री पॉइंट है वहां से लगभग 5 किलोमीटर की दूरी तक हम लोग लाइव सीसीटीवी फीड हर क्रॉसिंग का हर मोड़ का हम लोग को मिला। और उसके बाद हम लोग बहुत इफेक्टिवली, आप लोगों में से जो लोग भी कैलकटा जाते हैं वो उस चीज को अनुभव करेंगे कि पहले का जो वो सतरागाछी का जो बैंड था या सेगमेंट था, और आज आप जाते हैं तो आप बहुत सहजता से, आपको रुक रुक के जरूर जाना पड़ता है लेकिन आपको चीजें ऑर्डरली वे में मिलती होंगी, क्योटिक नहीं मिलता होगा कि कहीं से भी कोई भी ओवरटेक कर रहा है या जा रहा है। तो ये तमाम चीजें हम लोग इसलिए कर पाए कि हम लोगों को जो वहाँ की जो उसको शुरुआती दौर में सही मायने में देखे, तो जिससे आज आपके साथ हम मीटिंग कर रहे हैं, हमने मीटिंग अरंदा भी की है, एक पुलिस ऑफिसर के रूप में मैं अपनी तरफ से प्रयास हर जगह पे करता हूँ। ये आपके ऊपर है कि हमारे प्रयास के बाद आप हमारे साथ मिलेंगे, हमारी सहयोगिता करेंगे, क्योंकि तो हमारी मनसा अच्छी है। अगर आपकी मनसा अच्छी होगी तो मैं आपको एक चीज का मतलब गारंटी दे सकता हूँ कि हमारे प्रयास में कहीं भी कमी नहीं रहेगी और हम लोग और भी ज्यादा मोटिवेटेड फील करेंगे और अच्छा से अच्छा काम कर सकेंगे। और हमारे जितने भी पुलिस ऑफिसर है, किसी भी अच्छे पुलिस ऑफिसर से अगर आप लोगों का इंटरपर्सनल रिलेशनशिप होगा तो आप उनसे पूछेगा कि सबसे ज्यादा खुशी इस बात से मिलती है। तो एक अच्छे पुलिस ऑफिसर को सबसे ज्यादा खुशी मिलती है किसी कॉम्प्लिकेटेड केस या अनडिटेक्टेड केस को सॉल्व करने में, उसमें जो खुशी मिलती है ना वो अपने पर्सनल किसी चाहे कितना बड़ा माइलस्टोन हो कभी भी कोई खुशी नहीं मिलती। तो हम भी चाहते हैं कि हमारा जो भी छोटा सा टेन्योर हो उस टेन्योर में हम लोगों को भी अच्छा लगे कि हमने इस दुर्गापुर आसनसोल एरिया के लिए अच्छा काम किया है और उसमें आप लोगों की सहयोगिता और खुले दिल से अगर आप कोऑपरेट करेंगे तो मैं आपको एक चीज का आश्वासन दे सकता हूँ कि दुर्गापुर आसनसोल में भी जिस तरीके से हम लोगों ने हावड़ा में एक माइलस्टोन हासिल किया, हावड़ा के 3 साल के इतिहास में जो लोग जानते हैं जिनके वहाँ पर रिलेटिव होंगे आप पता करिएगा, 2016, 2017, 2018 में वहाँ कोई भी न कम्युनल टेंशन हुआ, न वहाँ पे कोई रोड ब्लॉकेड हुआ, न वहाँ पे किसी थाने या पाड़ी के सामने किसी ने घेराव किया हुआ, क्योंकि वहाँ पर हम सारे लोगों ने पब्लिक से मिलके हम लोगों ने वहाँ पे काम किया, पब्लिक के करीब गए, अपनी समस्याओं को बताया और उनसे अनुरोध किया कि आप हमारे साथ मिलिए। हमने उनको ये भी आश्वासन दिया कि अगर कहीं झमेला होता है ना तो आप अपने घरों में रहिए, जो झमेला करने वाले लोग हैं उनसे हम निपट लेंगे, हम ये देख लेंगे कि किसमें कितना दम है, उनमें दम है या हमें दम है, इतनी किसी में दम नहीं है कि पुलिस का सामना कर सके, मैं आपको बता दे रहा हूँ किसी में दम नहीं है। अगर हम अपने पे आएंगे ना तो अच्छों अच्छों का छक्का छुड़ा देंगे। हम चाहते हैं कि समाज के जो अच्छे लोग हैं वो हमारे साथ जुड़े और समाज के जो बुरे लोग हैं ना उनको आप हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, हमारे भाग्य पे छोड़ दीजिए, हम उनसे अच्छे से निपट लेंगे कौन कैसा है, ठीक है। तो इन्हीं बातों से एक बार पुनः आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि ये कुल्टी का जो यात्रा है उसमें आप लोग अपनी तरफ से ज्यादा सहयोगिता करिएगा और हम लोग भी कोशिश करेंगे कि यहाँ का चाहे वो ट्रैफिक सिस्टम हो या यहाँ का क्राइम सिनेरियो हो तो ज्यादा से ज्यादा हम लोग इम्प्रूव कर सकें। थैंक यू सबने। मैं यहाँ सुना कि कोई बोला कि मैं अपने घर पे कैमरा लगा दिया, कोई स्कूल पे लगा दिया। मेरी एक विनती है कि बहुत से ऐसे सेंसेटिव पॉइंट्स हैं जो क्रिमिनल्स को निकलने की बहुत ज़्यादा मतलब वो मतलब छू मतलब ही कैन गेट आउट इजीली। सो वो उस जो सेंसेटिव पॉइंट्स है वहाँ पे कैमराज नहीं लगे हुए हैं। और अगर लोकल मतलब मैं अपने चेंबर की तरफ से मैं जैसे कि मैं न्यामतपुर से बिलोंग करता हूँ तो आई रिक्वेस्ट न्यामतपुर कुल्टी आईसी टू मतलब गाइड मिस्टर पलाश मंडर कि वो कुछ एरिया जो न्यामतपुर में चौक मतलब न्यामतपुर की तरफ से मैं बोल रहा हूँ कि चौकआउट कर ले कि जो जो एरिया उनको लगती है सेंसिटिव है वो फिर हम लोगों को अप्रोच करें, फिर हम लोग जो चेंबर की तरफ से वो जो प्रयास करेंगे वहाँ पर कैमरा फिट करने की। और दूसरी आईसी सर से आज से एक महीने पहले हम लोग ने बात की थी जब हम फॉजबिटी डेलीगेशन के साथ गए थे तो उन्होंने ये बोला था कि खाली कैमरा लगाने से नहीं चलेगा, तो यू हैव टू मेंटेन दैट बिकॉज मेंटेनेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो जो भी मतलब हम लोग कैमराज लगाएंगे तो वी विल मेंटेन दैट, आई एम गिविंग दैट अश्योरेंस फ्रॉम मर्चेंट चैंबर ऑफ कॉमर्स न्यामतपुर। थैंक यू। सोल पुलिस कमिश्नर के नए सीपी टीपी साहब ने जब से ज्वाइन किया तो हम लोग देख रहे हैं कि वो काफ़ी एक्टिव है। आज हम लोग कुल्टी क्लब में हैं, कुल्टी क्लब में उन्होंने आज पहली बार एक मीटिंग की है तमाम बिजनेसमैन को लेकर के और उन्होंने ये कोशिश की कि यदि कुल्टी के इलाके में अगर हर जगह हम लोग सीसीटीवी कैमरा लगाएं तो यहाँ पर क्राइम पर हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। आसनसोल दुर्गापुर नतून सीपी जखन थे ज्वाइन कर देखा जा प्रथम खूब ही एक्टिव
উনি এখানে আসার পর থেকে নতুন একটা মুহিম শুরু করেছেন যে আমাদের কুলটি শহরকে সিকিউর এবং সেফ রাখার জন্য সিসিটিভি অবশ্যই ইউজ করুন। সিসিটিভি ইউজ করলে আমরা আমাদের এলাকায় ক্রাইম লেভেলটা কম হবে এবং লোক খুবই শান্তিতে নিজের বাড়িকে বন্ধ করে বাইরে ট্যুর বা ট্রাভেলসে যেতে পারে।